सो हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल संसित ब्लॉग्स। तो आज की इस वीडियो में हम एक ऑनलाइन कंपटीशन को अटेम्प्ट करने जा रहे हैं जिसका नाम मैं भूल गया, देखना पड़ेगा। इसका नाम है CSUL 37.0। आज इसे हम 3x3 का अटेम्प्ट करने जा रहे हैं कंपटीशन। सो चलिए शुरू करते हैं। और ये जो स्क्रैम्बल आ रहा है उसे हम लगा लेते हैं इस फेस कैम को नीचे, ऐसा सही है ना गाइस। सो चलिए लगाते हैं। तो मैं पहले एक बार स्क्रैम्बल लगा लेता हूँ। सो गाइस, मैंने ये स्क्रैम्बल लगा लिया। पीछे तो नॉइज़ आ रही है, वो पंखे की नॉइज़ है, उसको आप इग्नोर करिएगा बिल्कुल ही। सो लगा लिया मैंने। अभी इंस्पेक्शन टाइम मिला है 15 सेकंड्स का। ओह नो, ओके ये 19 का हुआ था आई थिंक, क्योंकि वापस टाइम पता नहीं कहाँ दिखाता है, मुझे नहीं पता है। जैसे F12 में गड़बड़ हो गई थी, वरना तो 15 में हो ही जाता। सो ये वाला जो स्क्रैम्बल आ रहा है ना, मैं उसे भी लगा देता हूँ। सो गाइस, मैंने ये स्क्रैम्बल लगा लिया है। अब इंस्पेक्शन का टाइम मिला है। काफ़ी बेहतरीन सॉल्व देखने को मिला। लैग ओके। $17, वाह अच्छा था, क्योंकि मैं अभी सब 17 ही हूँ। सो आई एम रेडी। और ये जो स्क्रैम्बल आ रहा है ना, इसे भी मैं एक बार लगा लेता हूँ। अरे ये क्या खुल गया। मैंने ये वाला स्क्रैम्बल भी लगा लिया है। इंस्पेक्शन का टाइम मिल गया। रेड यहाँ ब्लू ग्रीन। वाह 14, वाह बहुत अच्छा सॉल्व है गाइस। ये 14 सेकंड्स का सॉल्व है, काफ़ी अच्छा था। अब ये वाला स्क्रैम्बल भी मैं लगा लेता हूँ। ये स्क्रैम्बल भी लगा लिया है। इंस्पेक्शन का टाइम ओके। ओह थोड़ा लैग कर गया, कोई बात नहीं। काफ़ी अच्छा सॉल्व एक्स क्रॉस के साथ। $17 ओके, बहुत अच्छा सॉल्व था, क्योंकि मैं सब 17 हूँ, सब 17 के लिए ये सॉल्व अच्छा है। सो ये स्क्रैम्बल भी लगा लेता हूँ। सो गाइस, मानना पड़ेगा इन्होंने लास्ट स्क्रैम्बल काफ़ी हार्ड दे दिया है। यस गाइस। सो इंस्पेक्शन का टाइम प्लीज़ 12 11 ठीक है। 3 2 1। कुछ तो आवाज़ करता है गाइस, पता नहीं क्या आवाज़ की अभी इंस्टेंस करके। अरे ये लास्ट स्क्रैम्बल इन्होंने काफ़ी हार्ड दे दिया। ओह 17 सही था एकदम। थैंक्स फॉर पार्टिसिपेटिंग, ऑल योर सॉल्व्स आर completed and submitted automatically, redirecting to event page in 30 seconds. 9 8 7 6 5 4 3 2 1 बाय।